हेलो दोस्तों, मेरा नाम है हितेश और आप देख रहे हैं हाईटेक कम्युनिटी यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोगों के फ़ोन में जब आप पबजी को खेलते हो तो वहाँ पे होता क्या है कि आप सभी का जो माइक होता है वो ग्लिच हो जाता है, जिसकी वजह से आप अपने टीममेट की आवाज़ ना सुन पाते हैं और ना ही आप उनको बोल पाते हैं। तो इस प्रॉब्लम को किस तरह से फिक्स करना है वही मैं आज जब इस वीडियो में बताने वाला हूँ, क्योंकि मेरे को काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि भैया इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करें। और इवन मैंने और मेरे दोस्त ने भी इस प्रॉब्लम को काफ़ी बारी फेस किया कि ये जो माइक ग्लिच होता है ना, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से हम बात नहीं कर पाते। कुछ लोग दोस्तों यहाँ पे डिस्कॉर्ड को यूज़ कर लेते हैं, कुछ लोग क्या करते हैं उनका जो पबजी होता है उसको ही डिलीट कर देते हैं। डिलीट करने के बाद फिर से इंस्टॉल करते हैं, फिर भी उनका जो माइक ग्लिच है वो कभी कभी फिक्स हो जाता है, कभी कभी नहीं फिक्स होता है। लेकिन दोस्तों, आज के इस वीडियो को पूरा देखते रहना, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि बहुत ज़्यादा आसान तरीके से बिना आपके पबजी को डिलीट किए हुए आप दोस्तों इस माइक ग्लिच का प्रॉब्लम किस तरह से फिक्स कर सकते हो। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि मोस्टली दोस्तों ये जियो के सिम कार्ड जो यूज़ करते हैं उनको उनके फ़ोन में ये प्रॉब्लम आता है। अगर दोस्तों आपके फ़ोन में आता है, अगर आप जियो के सिम कार्ड के यूज़र नहीं है, फिर भी आप एक बार ट्राई ज़रूर कर लेना, क्या पता फिक्स हो जाए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे क्या, जैसे कि आप देख पा रहे हो अभी हम आ चुके हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपके चले जाने फ़ोन के सेटिंग्स में, ठीक है। अब यहाँ पे फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद दोस्तों सभी के फ़ोन में ये जो सर्च बार होता है ये ज़रूर से होता है, तो आपके इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लिख लेना है DNS, ठीक है। यहाँ पे DNS जैसे आप सर्च करोगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे, लेकिन आपको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा प्राइवेट DNS, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो प्राइवेट DNS जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको टैप करना है। अब इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे 3 ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आगे सबको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है प्राइवेट DNS प्रोवाइडर होस्ट नेम, ठीक है। तो इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लिखना है दोस्तों DNS.Google, ठीक है। तो यहाँ पे मैं DNS.Google लिख लेता हूँ। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे सेव के बटन पे क्लिक कर देना है। अब सेव के बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिंपली आपको इसको बैकग्राउंड से हटा देना है। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, एक बार ही आपके जो फ़ोन है उसको रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अब रीस्टार्ट करने के बाद अगर फिर भी आपको ये प्रॉब्लम आता है तो आपको सिंपली दोस्तों पबजी ओपन करने के बाद जहाँ पे लॉगिन पेज पे वहाँ पे रिपेयर का जो बटन आता है उसके ऊपर क्लिक कर देना, ठीक है। उसके ऊपर क्लिक करते ही आपको जो प्रॉब्लम है वो ज़रूर से फिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आए, और पसंद आए तो उसको लाइक जरूर से कर देना। और भी दोस्तों ऐसे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ मेरे को इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो करना, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। तो चलिए दोस्तों, गुड बाय।